हजारों साल पहले इंसान जंगलों में शिकार करने के लिए अकेले संघर्ष करते थे। तब उन्होंने देखा कि भेड़िए झुंड बनाकर तेजी से शिकार पकड़ते हैं। इंसानों ने कुछ भेड़ियों को खाना देना शुरू किया। धीरे धीरे ये भेड़िए पालतू कुत्तों में बदल गए। यहीं से शुरू हुआ इंसान और कुत्तों का अटूट रिश्ता। कुत्तों की तेज सूंघने की क्षमता और इंसानों की रणनीति ने मिलकर शिकार को आसान बना दिया। वैज्ञानिकों के अनुसार लगभग 15,000 साल पहले इंसानों और कुत्तों ने मिलकर पहला बड़ा शिकार किया था। यही वजह है कि आज भी कुत्ते शिकार, ट्रैकिंग और सुरक्षा में इंसानों के सबसे भरोसेमंद साथी हैं।